दोस्तों आज एक बार फिर मैं थोड़े नाल बड़ा इंपोर्टेंट इशू करना वा डिस्कस साडे नौजवानों के भविख बारे जिहड़ियां पंजाब सरकार नौकरियां दे रही है। जदों दी भगवंत मान सरकार बनी आ इन्होंने काफ़ी महकमें विच गैर पंजाबियों नूं और दूसरे सूबियां दे नौजवानों नूं नौकरियां दित्तियां ने। अज मेरे कोल जिहड़े तत्थ ने इह पशु पालन विभाग एनिमल हस्बेंडरी डिपार्टमेंट ने कड़ियां तो पोस्टा सीगियां तकरीबन 605 पोस्टा कड़ियां सी इन्होंने वेटनरी इंस्पेक्टर्स दियां और नाल लाइफ स्टॉक सुपरवाइजर्स दियां। उहदे चों ऑफकोर्स उन्नियां कुछ राखवांकरण हुंदा लड़कियां दे वास्ते, कुछ जनरल कैटेगरी हुंदा ते कुछ बाकी पोस्टा जिहड़ियां ने ओह रिजर्व कैटेगरी च। तुसीं हैरान होवोंगे कि इह 605 पोस्टा चों 404 नौजवानों नूं नियुक्ति पत्र वंडे ने, पिछले दिनों च उन्हां नूं जॉब्स दित्तियां गईयां। लेकिन सब तो जिहड़ी अफसोसनाक गल है कि आ मेरे को प्रॉपर लिस्ट है, सारी बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, वैसे अगर तुसीं देखोगे कई पेजेस की लिस्ट हैगी है। लेकिन आ जिहड़े नौजवान ने सारे, अगर तुसीं लिस्ट नूं बरीकी नाल देखोगे, इस 404 वेटनरी इंस्पेक्टर्स ते लाइफ स्टॉक सुपरवाइजर्स दे विच्चों 134 जिहड़े ने ਉਹ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੇ। ਬਹੁ ਗਿਣਤੀ ਵੈਸੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੇ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਜ ਪੂਰਾ ਇਹ ਹੈ ਤਾਂ 37 ਸਿਰਫ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ 37 ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, 37 ਦੀ ਲਿਸਟ ਹੈਗੀ ਆ। ਮੋਟੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਵੀਰਪਾਨ, ਵਿਲੇਜ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਕਟਵਾਲ, ਤਹਿਸੀਲ ਇਲੇਵਾ, ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਜੀਂਦ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਣ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਜੀ ਚਾਹੜਵਾਲਾ, ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ਾਹਪੁਰਾ ਪਿੰਡ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ। ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਵਿਨੋਦ ਕੁਮਾਰ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਿਲੇਜ ਤੇ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਪੀਰਥਲਾ, ਤਹਿਸੀਲ ਟੋਹਾਣਾ, ਫਤਿਹਾਬਾਦ ਹਰਿਆਣਾ। ਸੁਰੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਨਰਵਾਣੇ ਦਾ। ਮਦਨ ਲਾਲ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਐਲਾਨਾਬਾਦ ਦਾ। ਸ਼ਿਵ ਚੰਦ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਤਹਿਸੀਲ ਡੱਬ ਵਾਲੀ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ। ਲਾਈਕਵਾਈਜ਼ ਈਸ਼ਵਰ ਦੱਤ, ਨਰਵਾਣਾ ਜੀਂਦ ਤੋਂ। ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ, ਪਿੰਡ ਲਹਿਰੀਆਂ ਹਰਿਆਣਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਸ਼ੋਕ ਕੁਮਾਰ, ਪਟੇਲ ਨਗਰ ਕੈਥਲ ਹਰਿਆਣਾ। ਇਹ ਲੰਬੀ ਲਿਸਟ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮੋਟੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਾਵ ਆ ਕਿ 404 ਵੈਟਨਰੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰਸ ਐਨੀਮਲ ਹਸਬੈਂਡਰੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 134 ਲਿਟਰਲੀ, ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਕਿੰਨੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, 20-25-30% ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਰੱਖੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਇਹ ਖਬਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗਾ, ਮਾਨਸਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਧਰਨੇ ਵਾਸਤੇ, ਆ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਮੇਰੇ ਟਵੀਟ ਤੇ ਅਕਾਊਂਟ ਤੋਂ ਚੱਕ ਕੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਉਂਦੇ ਸੀ ਬਦਲਾਵ ਬਦਲਾਵ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੀਐਸਪੀਸੀਐਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਾਵਰਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਆ, ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਲਿਸਟਾਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ, 75-75 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਤਨਖਾਹ, 50-50 ਹਜ਼ਾਰ ਤਨਖਾਹ, ਸਾਰੇ ਦਿੱਲੀਓਂ ਲਿਆ ਕੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ, ਰਾਘਵ ਚੱਡੇ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਡੋਮਸਾਈਲ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸਟੇਟਸ, ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਹਰਿਆਣੇ ਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਲੈ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਮਤਲਬ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਡੋਮਿਸਾਈਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਲਾਓ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਸ਼ਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 10ਵੀਂ ਜਾਂ 12ਵੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੇਤਹਾਸ਼ਾ ਨਕਲ ਚੱਲੀ ਹੈ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਖਿਆਲ ਆ ਨਰਵਾਣੇ ਦੇ ਤੇ ਜੀਂਦ ਦੇ ਤੇ ਹਿਸਾਰ ਦੇ ਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਚੋਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਚੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਊਗੀ? ਔਰ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਤੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਵਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਸਾਨੂੰ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿਓ। ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵਾ ਕਿ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮੁੱਲ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਖਰੀਦ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ। ਔਰ ਉਹਦਾ ਭਗਵੰਤ ਰੋਜ਼ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਉਂਦਾ ਕਿ ਮਗਰਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜ ਗਏ ਨੇ, ਏਜੰਟਾਂ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰੁਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਵੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 16-17 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ,
ये अपने पंजाब के नौजवानों नूं ते लड़कियां ते लड़कियां नूं तरजीह क्यों नहीं दिंदे हैगे? ये हरियाणे ते राजस्थान ते दिल्ली विचों लिया के भर्ती क्यों की जा रही है? कौन करवा रहा वा? इहदा मतलब भगवंत मान की कोई गल नहीं चल रही, एक सिर्फ शर्त लिखनी है कि असी फलानिया नौकरियां एडवरटाइज कीतियां, इहदे डोमिसाइल सर्टिफिकेट होवेगा, इहनूं बोनाफाइडी पंजाबी होना पवेगा, इहदे कोल दसवीं या बारहवीं का सर्टिफिकेट होना जरूर है पंजाबी पास कीती दा। कुछ नहीं मंगदे ते साडियां नौकरियां जिहड़ियां और साडे नौजवान इत्थे इन्ने क हताश ते मायूस ने और सारे तो कैनेडा जा नहीं सकते मेरे वीरो, जिहड़े बेचारे उदास होए ने वह सारे नशियां दे शिकार होए ने, जिहड़े नशे अज पंजाब दे विच जिहड़े कहिंदे केजरीवाल के असीं 3 महीने च नशे खत्म कर देंगे, मेरे अपने हल्के च दो नौजवान इको जगह ते इको ही जहर ओवरडोज पी के टीके ला के अपनी नसां विच हमीरे ते दयालपुर के दरम्यान मरे पे नजर आए। मैं उन्होंने घरां विच भी जा के आया ते कल नूं उन्हां दा भोग है 9 तरीक नूं, दो नौजवान इको जगह दे उत्ते। और इस तों अलावा जिहड़े बेतहाशा लड़कियां दे नशे दी वीडियोज आईयां पंजाब दे विच, कि इसलिए असीं बदलाव लैके आए सी, कि इसलिए लोकां ने वोटां पाईयां सी कि साडियां नौकरियां पंजाब दियां तुसीं हरियाणा ते राजस्थान वालिआं नूं दिओ ते फिर पंजाब दा की बनेगा? और इत्थे बस नहीं, तुसीं हमेशा भुल जांदे हो, राज्यसभा बहुत इंपोर्टेंट पोजिशन हुंदी आ, इन्हां ने राज्यसभा दीआं साडीआं सीटां वी जिहड़े संदीप पाठक ते राघव चड्डा ते पता नहीं किहड़े किहड़े बंदिआं नूं उत्थे दित्तीआं, कोई लब्भा तुहानूं राज्यसभा दा मैंबर जदों लोड़ पैंदी पंजाब दी, लोड़ पैंदी एनएसए दा विरोध करन वास्ते, कित्थे ने राज्यसभा दे मैंबर? अज रोज़ लोड़ पैंदी पंजाब दे विच नशिआं दी गल उठाउण वास्ते, कित्थे ने राज्यसभा दे मैंबर? अज लोड़ पवेगी सानूं कि गैर पंजाबियों नूं ते बाहरले सूबियां दे नौजवानों नूं तुसीं पंजाब विच नौकरियां क्यों दे रहे हो, कित्थे राज्यसभा दे मैंबर? और इत्थे बस नहीं, इस तों अलावा जिहड़ियां इंपोर्टेंट पोजिशन आ रही ने, मिसाल के तौर पर पिछे इन्हां ने रेरा जिहड़ा कि एक एपलेंट अथॉरिटी आ, जिहड़ा जिन्ने डिस्प्यूट गमाडा ते पुड्डा दे विचों अराइज हुंदे ने, उहदा जिहड़ा मैंबर लाउणा सी उहदा चेयरमैन लाउणा सी केजरीवाल ने, अपना एक कोई उत्थों रिटायर्ड शायद एडिशनल चीफ सैकटरी सीगा, उत्थे सेवा मुक्त हो चुका दिल्ली चों, उन्हूं लिया के रेरा का चेयरमैन लाया, उत्थों ही लिया के रेरा के मैंबर्स लाए ने। और उस तो बाद पंजाब स्टेट एजुकेशन बोर्ड जिहड़ा जिन्हें सानू पढ़ाई करवानी आ, जिन्हें साडे बच्चों नूं पंजाबी सिखाउणी, गुरुआं दा इतिहास सिखाउणा, बाबा बंदा सिंह बहादुर की जानकारी देनी आ, वह दिल्लियों लिया के कोई बीबी बेदी है उसनूं चेयरमैन ला दिता पंजाब स्टेट एजुकेशन बोर्ड का। और हुण बाबा फरीद यूनिवर्सिटी जिहड़ी आ साडी सब तो प्रीमियर यूनिवर्सिटी आ, मेडिकल कॉलेज है, उत्थे जिहड़ा इन्हां ने डॉक्टर राज बहादुर की तोहीन करके तो मिनिस्टर ने कढ़िया सीगा उन्हूं हटाउण तो बाद इन्हां ने हुण जिहड़ा भर्ती कीता वाइस चांसलर, इन्हां नूं कोई पंजाब चों चंगा बंदा नहीं लभदा। जिहड़ा पैनल बनिया सीगा उहदे च पीजीआई का एक हैड ऑफ न्यूकलियर मेडिसिन प्रोफेसर बलजिंदर सिंह, एक शायद सैक्टर 32 चो हॉस्पिटल सीगा डॉक्टर कक्कड़ पंजाब दे रहण वाले, एक पटियाले का कोई एमिनेंट डॉक्टर सीगा, किसी नूं नौकरी नहीं दित्ती ते दिल्लियों लिया के, मैं उहदा नाम ही भुल गया उस बंदे का, वह जिहदा कोई लैण देण नहीं, जिहदा कोई सरोकार नहीं पंजाब दे नाल, उहनूं पंजाब जिहड़ी साडी बाबा फरीद यूनिवर्सिटी आ उत्थे लिया के उहनूं वाइस चांसलर साडे सिर दे उत्ते बिठा दित्ता। कि इस लई पंजाबीओ ते आम आदमी दे वर्कर्स नूं पुछणा चाहुंदा, इस लई वोटां पवाईआं साडे तों तुसीं, तुहानूं किसे नूं मौका दित्ता? तुहानूं आ जिहड़ा लख लख रुपए दी डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट, की तुसीं सोशल मीडिया ते सारी गल करना नहीं जाणदे? झाड़ू दे वर्कर्स नूं पुछणा चाहुंदा मैं, तुहाडी वारी कदी नहीं आवेगी? तुसीं सिर्फ जुत्तियां खाण लई ते दरियां चक्कण लई ते पोस्टर लाउण लई तुहानूं रख्या गया वा? एडी एडा भारी वितकरा साडे नौजवानां दे नाल कि सरकार बण गई हुण कोई पुछण वाला ही नहीं गा, और एडा झूठ बोल रहे ने नित दिन। भगवंत सिंह मान इदा फोटोआं ला दिंदा अपनी, एक मिनट ऐ करके, आ पहली गल तां बड़ी एरोगेंट फोटो आ, एक चीफ मिनिस्टर सारे बोर्डां च ला के, मैं कल मानसा जा रहा सी लई पंजाब भ्रिष्टाचार मुक्त कर दिता, लै भी अपने दिल ते हथ रख के सहु खा के कहीं भगवंत सिंह मान कि भ्रिष्टाचार मुक गया पंजाब, बिल्कुल जिन्ना पहला भ्रिष्टाचार से उदनों कोई एक अद्धा गुणा वध होगा घटिया नहीं गा, सारा पूडा गमाडा, कोई चेंज ऑफ लैंड यूज, कोई सर्टिफिकेट लेना, कोई प्रवानगी लेनी, कोई बिल्डर ने काम लेना 100% पुलिस स्टेशन तहसीलों च सारे। और फिर कहिंदे जी असीं तुसीं जाके स्टिंग ऑपरेशन करिया करो, लै मैं माड़ा जिहा मैं कैमरा लैके SDM के दफ्तर गया से भुलाथाड़े दे, उदन है नहीं सीगा, मैं कहड़ा कोदा कोई चोरी फड़नी सी, मैं सिर्फ लोगों नूं दसना सीगा कि आ साडे जिहड़े फसलां दा नुकसान होया सी पिछली कणक दा, कि आ साडा मसला, मैं SDM नूं मिलना, SDM हाजिर नहीं गा, मेरे ते FIR दर्ज कराती सी। और किड्डा झूठ बोल रहे पिछले दिन ही, आ किड्डे वड्डे पद्धर दे उत्ते हड़ आए पंजाब दे उत्ते, असीं तां जी कल्ली कल्ली मुर्गी दा कल्ली कल्ली बकरी दा असीं हरजाना देंगे, जिहड़े मगरले हरजाने ने, जिहड़ा साडा उह
नरमा तबाह होया मालवे की धरती से गुलाबी सुंडी करके, पिछली कणक पिछला झोना अखे विसाखी तो पहला ही गुरद्वारियों की तो लोड़ ही नहीं गी, असं पहला ही तुहाडे विच पैसे पाते, कित्थे ने पैसे उह सारे। और हुण एक पासे इन्हां दा वित्त मंत्री ते मिनिस्टर्स कही जांदे जी साडे कोल पैसे है नहीं गे, असं केंद्र नूं 1500 करोड़ रुपए का नुकसान भर के भेजिया वा। तो भगवंत मान कही जांदा इत्थे बैठा उसी कैबिनेट मीटिंग तों बाहर निकल के, सानू तो पैसा ही बहुत ज्यादा वा, सानू तो किसी गल की घाट ही नहीं गी, साडे कोल खजाना भरिया पिया वा। इन्ना दोगलापन सरकार दे विच और एडा झूठ, पर जाके केजरीवाल नूं खड़ा करदे हमने पंजाब को भ्रष्टाचार मुक्त कर दिया है और सारे देश विच तुहाडे पैसे दे इश्तिहार लग रहे ने। 750 करोड़ रुपया पंजाब का बजट रखा होया मीडिया की मैनेजमेंट वास्ते, चंडीगढ़ शुरू हो जाओ लेक रोड तो लैके थले सारा चंडीगढ़ मोहाली ट्राई सिटी इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड, लख लख डेढ़ डेढ़ लख रुपए का बोर्ड जिहड़ा रात नूं जगदा वा, सारे एयरपोर्टां ते फोटो केजरीवाल ते भगवंत मान दियां, और साडा जहाज इधर हड़ आ रहे ने, एक दिन सिर्फ पजामा लपेट के उत्थों मुड़ के केजरीवाल नूं लैके कदी कर्नाटका जा रहे जी, कदी दिल्ली जा रहे जी मीटिंगा, कदी बैंगलोर कर रहे ने मीटिंगा। और इत्थे बस नहीं, वॉट अबाउट वी आई पी कल्चर? तुसी कहिंदे सीगे जी असीं तां पेंशनां आणे ते जिहड़े सादे जे रेहड़ियां आलिआं नूं असीं मौका देवांगे, कित्थे गईआं तुहाडीआं रेहड़ियां ते कित्थे गए तुहाडे पेंचर? तुसी मेरा ख्याल तुहाडा 1000 बंदे का अमला भगवंत सिंह मान दे परिवार दे कोल, और वड्डियां लैक्सस गड्डियां करोड़ां रुपए, चलो भगवंत मान तां चीफ मिनिस्टर है, इह तां अपनी गल तों मुकर के फिर भी आई पी बन सकदा वा, पर इहदी माता, इहदी भैण, इहदी धर्मपत्नी सोने दे नाल लद्दियां होईआं, सोने नाल लद्दियां, इन्हां दे कोल 16 महीनिआं विच इन्ना सोना कित्थों आ गया जी? क्योंकि एफीडेविट मैं दिखाया सी तुहानूं उदन, भगवंत मान दे एफीडेविट विच सिर्फ 9.5 तोले सोना दिखाया गया वा, 9.5 तोलिआं तों 16 महीनिआं च किलोआं दे हिसाब नाल सोना, और 1-1 करोड़ रुपए की मुंदरी, ये कितों आया तुहाडे कोल? तुसीं विजिलेंस दूजिआं दुआले तां बहुत घुमाउंदे हो, मेरे खिलाफ 51 साल पुराना कढ के तुसीं माल महकमे दा साडे परिवार दा अपना ते FIR दर्ज कीती आ, कि विजिलेंस तुहाडी भी जांच करेगी कदी? हाँ, तुसीं लुको लो, बचा लो कटारू चक, बचा लो सरबजीत कौर माणूके, बचा लो दीप कंबोज, बचा लो जगदीप कंबोज, बचा लो वह MLA जिन्हें पत्रकार दे चपेड़ा मारियां, सब नूं बचाओ, बट द क्राइम इज नॉट गोइंग टू बी एबजॉल्वड, क्राइम कंटिन्यूज टू बी देयर। जिहड़ा कटारू चक ने गुनाह किया उहदियां वीडियोज़ पब्लिक डोमेन ते सरकार दी फोरेंसिक लैब तो मंजूर शुदा पईआं ने पब्लिक डोमेन च। मत समझना कि यह कोई राज जिहड़ा वा कोई यह सदियां चलना, यह 2-2.5 साल की खेड है सिर्फ, और उस तो बाद राज पलटा होगा, राज तब्दील होगा, और सब नूं अकाउंट देना पवेगा। जिदा तुसीं हुण साडे पार्टी के आगुआं के मगर चढ़े हुए ना, तुहानूं भी देना पवेगा सारा। मत इदां ही समझदे सी पुराने आगू भी असीं जिन्ना मर्जी लुट लीए पंजाब नूं, किहड़ा कोई पुछण वाला? पुछण वाले बैठे ने और पुछया जाएगा सारा नूं। पर अज मैं तुहाडे नाल जिहड़ा विशा सीगा, आ जिहड़ियां साडे पंजाब दे नौजवानां नाल एडा भारी वितकरा हो रहा और सारियां नौकरियां बाहरले बंदियां नूं दित्तियां जा रहियां, यह भगवंत मान नूं इहदे बारे दसना चाहिए लोगों भी, क्यों नौकरियां दे रहा वा, कौन तेरे तो दवा रहा? चीफ मिनिस्टर तू आ कि कौन आ? यह तुहानूं आप दसना पवेगा, ये लोग जानणगे पुछणगे। और जिन्नियां गल्लां पब्लिक डोमेन च ओपोजिशन लैके आउंदी, तुसीं किसे गल दा उत्थे जाके जवाब दिंदे? और मैनूं दुख मीडिया ते अफसोस बहुत है कि जिहड़ियां गल्लां पुछण वालियां ने मीडिया दे, किसे मीडिया ने भगवंत मान नूं ड्रग्स ते क्वेश्चन किया? किसे मीडिया ने कहा कि तुसीं गैर पंजाबियों नूं राज्यसभा तो लैके पंजाब दीआं नौकरियां दित्तियां? किसे मीडिया ने पुछा कि तुहाडीआं औरतां इन्ना गहने नाल लद्दियां ते सरकारी अमले दा दुरइस्तेमाल क्यों कर रहीआं? किसे मीडिया ने पुछा कि तुसीं हजारां आदमी सिक्योरिटी ते VIP ते साडे जहाज दा इस्तेमाल क्यों कर रहे? किसे ने नहीं पुछा। सिर्फ एक पासिओं आउंदा जिहड़ी गल उहनां नूं सिखाई हुंदी मीडिया नूं, ताइयों मैं कुछ मीडिया नूं बिकाऊ लेबल कीता, सारे नूं नहीं। बहुत अच्छे 22 के 25 चैनल कट्ठे होए ने मालवे की धरती ते, मैं उन्होंने नाल हाँ और वह पंजाब के लोगों के नाल, इस करके मैं उन्होंने नाल हाँ। परंतु मैं तुम्हें सब को कहना चाहना कि ठीक है असी वोटा पाती, सरकार बनाती, पर इन झूठे झांसिया च नहीं आना, चोणा फिर आनिया ने, समा फिर आएगा तुहाडे कोल, इन्हां दी झूठियां गल्लां ना सुनो। ये झूठ बोलण च, सोशल मीडिया च प्रचार करन, सरकारी पैसे का दुरइस्तेमाल करके एक पब्लिसिटी वाली पार्टी है, इस तों अलावा इन्हां दा कुछ नहीं है। और मैं तुहाडे जरिए यह पुछना चाहना भगवंत मान नूं कि तेरे कोल कोई जवाब है कि तू पंजाब दे नौजवानां नूं नौकरी क्यों नहीं दे रहा, ते हरियाणा ते राजस्थान ते हिमाचल वालिआं नूं क्यों दे रहा? गल्लां तो होर बहुत ने, होर बहुत करन वालिआं तुहाडे नाल, ताइयों मैं बिल लिया रहा सीगा कि हिमाचल और राजस्थान की तर्ज ते साडा इत्थे कोई वोटर ना बन सके, इत्थे कोई आण के झटपट मालिक ना बन सके। लेकिन उस बिल का भी इन्होंने निरादर किया, इन्होंने कोई गल नहीं समझी, क्योंकि मेरा हिसाब नाल
इन्हां नूं पंजाब ते पंजाबियां ते अपनी धरती दे नाल इन्ना प्यार नहीं गा जिन्ना दिखाउंदे ने और इन्हां नूं कंट्रोल करन वाले इन्हां दे आका जिहड़े ने दिल्ली बैठे ने। तुहाडा सब दा मेरे नाल जुड़न वास्ते धन्नवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।